और अब बात जहरीले कफ सिरप को लेकर। जी हां, सीएम धामी के निर्देश पर देहरादून में ताबड़तोड़ छापेमारी की गई है और छापेमारी के दौरान एफडीए ने 170 सैंपल जांच के लिए भेजे हैं। साथ ही 7 मेडिकल स्टोर्स के लाइसेंस भी रद्द किए गए। तो कफ सिरप को लेकर छापेमारी चल रही है, किए गए हैं इसको लेकर। दिव्या, पूरे प्रदेश में फिलहाल लगातार ड्रग डिपार्टमेंट के अधिकारी और जो इंस्पेक्टर्स हैं वो छापेमारी की कार्रवाई कर रहे हैं। प्रदेश में 24,000 से अधिक मेडिकल स्टोर है, 35 से बड़ी कंपनियां हैं जो अब कोल्ड ड्रिंक जैसे जो सिरप होता है उसको बनाती है। लेकिन राजधानी देहरादून में पिछले अगर 24 घंटे में देखें ताबड़तोड़ छापेमारी की कार्रवाई की गई है। 7 मेडिकल स्टोर के लाइसेंस को भी रद्द किया गया है। कुछ अनियमितताएं भी पाई गई हैं। बार बार सरकार के दिशा निर्देश के बावजूद भी जो दवाएं हैं, खासतौर से बच्चों को लेकर के जो सिरप है उसकी बिक्री की जा रही है। सरकार ने जबकि कहा है कि जब प्रिस्क्रिप्शन मिलता है उसी के आधार पर उसको बेचा जाए, तो बड़ी सख्ती के बावजूद भी कुछ मेडिकल स्टोर के जो संचालक हैं उन्होंने लापरवाही बरती, उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। और जो ड्रग डिपार्टमेंट है उसने साफ तौर से कहा है कि आने वाले दिनों में अगर और लापरवाही होती है तो इसमें एफआईआर भी दर्ज कराया जाएगा और सख्त कार्रवाई की जाएगी। जी, शुक्रिया आपका रामनोज जानकारी के लिए।